गाइज हमारे जो ये ऐड है R15 का है, तो हमारी इन गाड़ियों में टिक टिक का साउंड खत्म नहीं होता तकरीबन मैकेनिक उससे। कारण क्या होता है, केम साबट को अच्छी तरह से चेक करो। जैसे कि ये केम साबट देखो, ये केम साबट हल्की सी कटी हुई है यहाँ से, तो इसको क्या करते हैं, इसको चला देते हैं। तो आपने ऐसा नहीं करना है, केम साबट हल्की सी भी दागी है तो उसको रिप्लेस करना है। दूसरा साबट देखो इधर, ये पिन की साइड से भी कटी हुई है, इसके होल जो है वो चौड़े हो रखे हैं। इसको अच्छी तरह इन्फेक्शन करके मतलब चेक करके, और इसके जो बैरिंग है, इस बैरिंग में प्ले नहीं होनी चाहिए, ऐसे ऐसे ऊपर नीचे प्ले नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इसके अंदर भी रोलर बैरिंग होते हैं, रोलर होते हैं, वो भी कट जाते हैं। तो पिन के अंदर इसमें प्ले नहीं होनी चाहिए। दोनों रो करो, अच्छी तरह चेक करो। और साथ में हमने इसके टैपेट क्लियरेंस कितने रखने हैं, उस चीज़ का सबसे महत्वपूर्ण है। हमारी ये इनलेट साइड है, इसमें 0.10 mm का वो रहेगा, और एग्जॉस्ट वाली साइड 20 mm का गैप रहेगा। अगर इस तरह से आप प्रॉपर चेक करके करते हो तो इंजन साउंड बनेगा मस्त झकास वाला। वीडियो इन्फॉर्मेशन लगी हो तो उसको लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत।